اللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین سیدنا و مولانا ابی القاسم محمد و آلہ طیبین الطاہرین المعصومین المظلومین اما بعد فقط قال سبحانہ تعالی فی کلامہ المجید بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایہا الذین آمنوا لا تحلوا شعائر اللہ صدق اللہ العلی العظیم صلوات پر محمد و آل محمد دعا ہے اللہ وحدہ لا شریک کے ذکر خیر دے صدقے نال تمام خواتین و حضرات دی دلی دعاواں قبول اور منظور فرمائے پانیاں نے مجلس دی توفیقات خیر چ اللہ اضافہ فرمائے پاکستان نو خالق امن نصیب فرمائے اور پاکستان دے تمام سیاسی لوگوں کو پاکستان کے متعلق کچھ سوچن کی توفیق عطا فرمائے آمین میرے محترم سامعین میں جناب کے سامنے سورہ مبارکہ المائدہ دی ایک آیت مجیدہ دا پہلا حصہ پڑھن کا شرف حاصل کیتا ہے خالق کائنات صاحبان ایمان مخاطب نے تے ارشاد فرمانے یا ایھا الذین آمنوا لا تحلوا شعائر اللہ اے ایمان والو اللہ کی علامتوں کی بے حرمتی نہ کیا شاعر شاعرہ دی جمع ہے جی شاعرہ منع علامت اور شاعر منع علامات اے ایمان والو اللہ کی علامتوں کی توہین نہ کیا کرو اللہ کی علامتوں کی بے حرمتی نہ کیا کرو یہ لفظ شاعر اللہ ہے نا جی اس طرح جی میں بیت اللہ کتاب اللہ رسول اللہ ولی اللہ جڑا نال لگتا نا پھر اللہ دے کوئی لفظ یعنی بیت اللہ اللہ کا گھر رسول اللہ اللہ کا رسول ولی اللہ اللہ کا ولی اس طریقے نالی خالق فرمایا شاعر اللہ یہ طے ہے کہ اگر کتاب اللہ آئے گا تو کتاب اور ہے اللہ اور کتاب اللہ نہیں وہ اللہ کی کتاب کتاب خود اللہ نہیں کتاب اللہ اللہ کی کتاب بیت اللہ بیت جو ہے وہ اللہ نہیں وہ اللہ کا گھر ہے شاعر اللہ یہ اللہ کی علامتیں ہیں یہ اللہ نہیں رسول اللہ اللہ کا رسول ہے رسول اللہ نہیں ہے اور علی ولی اللہ علی اللہ کا ولی ہے اللہ نہیں بہت بہت اس کا مطلب ہے اللہ کی علامتیں ہیں اللہ کی علامتیں جن کی ہم نے بے حرمتی نہیں کرنی بلکہ سورہ حاجہ چ اللہ نے فرمایا وَمَنْ يُعَزِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ جو اللہ کی علامتوں کی تعظیم کرتے ہیں نا وہی دلی متقی ہوتے ہیں دلی متقی اندر ان کے تقوی ہوتا ہے تقوی القلوب انہی کے دلوں میں تقوی ہوتا ہے جو اللہ کی علامتوں کی اللہ کی نشانیوں کی تعظیم کرتا ہے عبادت ہے اللہ دی اور تعظیم ہے اللہ دیاں علامتاں میرے محترم سامعین نے جڑی علامت ہے نا جی اس علامت دے لفظ نو آج جی شہباز شریف صاحب نے بھی استعمال فرمایا آج دا اخبار اگر ایکسپریس کسے پڑھیا ہوئے او دے چنا لفظ علامت نو استعمال کیتا او مسورے اخبار پڑھن تو بعد یہ موضوع رکھے اس واسطے کہ وڈے لوگاں دیاں گلاں ذرا بندے زیادہ اپیل کر دیاں نے تے بندے سن لیندے سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب سن تے اس ویلے وزیر اعظم جڑے نے شہباز شریف صاحب انہاں وی ایک بیان دتا سی اور انہاں اج ایک بیان دتا ہے او تقریباً او دے برعکس ہی بیان ہے او دے نال ملدا جلدا وی بیان ہے اور برعکس وی او کیونکہ بڑے بڑے لوگاں دی گلاں سیاسی لوگاں دی گلاں انہاں دے فالوور ضرور اچھے طریقے نال سنتے نے تے یقیناً ایتھے کم از کم انہاں دے وی فالوور ہون گے انہاں دے وی ہون گے بیٹھے بندے یعنی عمران خان صاحب دے وی چاہن والے موجود ہون گے شہباز شریف صاحب دے چاہن والے موجود ہون وہ دو بھائی میں دوہاں دا فرمان پڑھ دینا دوہاں پہلے جڑے سابقہ وزیر اعظم نے عمران خان صاحب انہوں نے بندے آکھیا کہ بیٹھ کے گل کر لو مذاکرات گل مکا لو کٹھے پو کدھرے کو معاملہ سیدھا ہو جائے انہیں ایک بیان دیتا انہیں فرمایا کہ ریاست کے چوروں سے مذاکرات نہیں ریاست کے چور انہوں نے چور نہیں ذاتی طور پہ انہوں نے آخر میرے چور نہیں انہوں نے کہا ریاست کے چوروں سے
मुज़ाकरात नहीं हो सकती। चलो ठीक, वो वक्त गुजर गया, इस वेले हुण इन्हां दी ख्वाहिश है कि मुज़ाकरात हो जाए तो बेहतरी आ सकती है। हुण जिहड़ा अज बयान उन्हें दे बरक्स दिता है शहबाज़ शरीफ साहब ने, उन्हें तो आखिया रियासत के चोरों से मुज़ाकरात नहीं हो सकती। इन्हें जो अज का बयान मैं पढ़िया ना अखबार, वो ये कि रियासत की अलामात पर हमला आवरों से मुज़ाकरात नहीं हो सकती। भाई मैं कोई सियासी गल नहीं करना चाहता, मैं तो अलामात विचों कढ़ी। उन्हें कहा कि जो रियासत की अलामात पर हमला आवर हो जाए, रियासत पर नहीं, रियासत की अलामात पे, जो रियासत की अलामात पर हमला आवर हो जाए अगर उनसे मुज़ाकरात नहीं हो सकते, तो जो रिसालत की अलामात पे हमला, मेहरबानी बहुत शुक्रिया भाई, पढ़े लिखे लोग तशरीफ फरमाओ भाई, अलामतें शुक्रिया भाई, अलामतें तो हर किसी की होती हैं, हर किसी की कोई ना कोई अलामत तो होती है। मेरे मोहतरम सामीन, अलामत कहते हैं जिसकी वजह से असल की निशानदेही हो जाए, जिसकी वजह से असल की निशानदेही हो जाए उसे अलामत कहते हैं। अलामत से पता चलता है कि बंदा बीमारी की तरफ जा रहा है, अलामत से पता चलता है कि बंदा रूह बसहत है, सेहत की तरफ आ रहा है, तो अलामत डॉक्टर ने अलामत दस दिया ने तू ठीक हो रहे हैं, तो डॉक्टर दस देने तेरिया अलामत दस दिया ने कि तेरे अंदर है बीमारी। अच्छा अलामतं तो जिगर की बीमारी भी फड़ करती है, अलामतं तो दिल की बीमारी भी फड़ करती है, अलामतं तो टीबी, अलामतं तो कैंसर, अलामतं तो जिमें अलामतं तो बीमारियां फड़िया जा बुगसे अली भी अलामतं की वजह तो फड़ी, ये बहुत बड़ी बीमारी है ना जी, एड़िया दी अलामतं ने इतों भी बंदा फड़िया जाए। मैं अलामत पर बहस करना चाहना जी, उन्हें फरमाया रियासत की अलामतों पे जो हमला आवर हुए हैं, रियासत पे नहीं, रियासत की, अगर रियासत की अलामत को बंदा समझ गया तो फिर रिसालत की अलामत को भी समझेगा, और जब रिसालत की अलामत समझ में आ गई तो फिर पता चलेगा कि अल्लाह की अलामत है क्या। मौला तुहानू जज़ाए खैर देवे। वैसे जिन्हिया में गल्लां कीतियां ने अल्लाह तो अलावा उन्हां दी अलामत आसान है, क्योंकि हर शाय कोई मादी है या जिसम रखती है, वजूद रखती, जिहड़ी शाय वजूद रखती है उहदी अलामत भी लभना आसान है। भाई बहुत शुक्रिया, कहना जिहड़ी शाय वजूद रखती है उहदी अलामत जल्दी जल्दी पता लग जाता कि यह उहदी अलामत है। जिहड़ा वजूद ही नहीं रखता, जिहड़ा जिसम ही नहीं रखता, ख्वाब च आउंदा नहीं, तसव्वुर च समांदा नहीं, ज़ात अकबर है, उहदियां अलामतां किहड़ियां हो सकदियां ने, जिहड़ा ज़हन च नहीं आउंदा, जिहड़ी समझ नहीं आ रही, जिहड़ी ज़ात ही किबरिया है, उहदियां अलामतां हाँ लभने आ, लभ गईयां ने। जे अल्लाह फरमाया भी मेरियां अलामतां की बेहुरमती ना करो तो फिर उहदियां कोई अलामतां है ने ना, है ने, मैं पढ़ देना अलामतां निशानियां। अज़रा मैं नौजवानों को समझाना बच्चों को, ये जिहड़े झंडे होंदे ना ये अलामत होंदे ने, भावें बाहरों जंदरा बजे आवे पता लग जाता है कि अंदर कि पार्टी के बंदे। यार अलामत मैं समझाना कि बाहर जो झंडा लगे, झंडे तो शेर बनया हों तो पता लग जाता थले कौन ने, झंडे तो बैट बनया हो पता लग जाता थले कौन, ये जरूरी नहीं कि वह किधर मिलन, अलामत ही दस दें, अलामत ही दस दी। किसी वेले उत्ते तलवार बनी होंगी सी, हुण तीर बनया होवे पता लग जाता पीपल्स पार्टी के बंदे ने, इहदा मतलब बंदे तो नहीं नज़र आए, अलामत तो नज़र आई है ना। ये जिहड़ियां अलामतां मैं पढ़ियां ना जी, ये कदी कदी गायब भी हो जांदियां। यार अजकल जिहड़ी अलामतां सन वह बंदे अगे पिछे कर लई, हालांकि बड़ी टौर नाल बंदे अलामतां लाईयां सन। मैं एक ऐसे बंदे नूं जानना जिन्हें स्क्रीन के पिछे लिखाया सी हम गुलाम नहीं हैं, वो खरोचता सी पिया मेरा गुलाम हो गया होगा किसी का मेरा ख्याल। इहदा मतलब है कि कदी अलामत लगदियां ने, कदी बंदे अलामत ही गायब कर देंदे ने, इस वास्ते कि हालात के मुताबिक अलामत सामने भी आउंदियां ने, हालात के मुताबिक अलामत चेंज भी होंदियां ने। पता नहीं इस कौम नूं किहड़े अंदाज नाल मैं सलाम करा, इन्हां सौ सौ लाश चुकी है, अलामत उत्थे ही खलोती। जिन्हें एक बारी हजरत अब्बास का अलाम ला लिया
ਮੌਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਜ਼ਾਏ ਖੈਰ عطا ਫਰਮਾਏ ਅਲਾਮਤ ਮੌਜੂਦ ਨਾ ਨਾ ਮੇਰੇ ਮੋਹਤਰਮ ਸਾਹਮਣੇ ਇਹ ਅਲਾਮਤਾਂ ਰਿਆਸਤ ਦੀਆਂ ਅਲਾਮਤਾਂ ਰਿਆਸਤ ਸਾਡੀ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਦੇਖੋ ਨਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ 'ਚ ਕੋਈ ਪੀਪਲਸ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਹੋਵੇ ਉਹਦਾ ਵੀ ਤਾਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਹੈ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਹੈ ਤਾਂ ਪੀਪਲਸ ਪਾਰਟੀ ਹੈ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਹੈ ਤਾਂ ਫਿਰ ਨੂਨ ਲੀਗ ਹੈ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਹੈ ਤਾਂ ਕਾਫ ਲੀਗ ਹੈ ਤਾਂ ਜੋ ਕੁਝ ਕਰਨਾ ਨੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨਾਲ ਹੀ ਕਰਨਾ ਨੇ ਨਾ ਯਾਰ ਇਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਜੋ ਕਰਨਾ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਰਨਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨਾਲ ਹੀ ਕਰਨਾ ਨੇ ਉਹਦਾ ਲੈ ਜਾਣ ਥੱਲੇ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਰੱਖਣਾ ਨੇ ਆਖਿਰ ਸਾਰੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨਾਲ ਮੁਨਸਲਿਕ ਨੇ ਨਾ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਰਿਆਸਤ ਦੀ ਅਲਾਮਤ 'ਤੇ ਹਮਲਾ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਰਿਆਸਤ ਦੀ ਅਲਾਮਤ 'ਤੇ ਹਮਲਾ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਇਹ ਬਿਆਨੀਆ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਵੀ ਠੀਕ ਬਿਆਨੀਆ ਆਪਣੇ ਥਾਂ ਉਹ ਵੀ ਠੀਕ ਸੀ ਕਿ ਹਮ ਚੋਰੋਂ ਸੇ ਮੁਜ਼ਾਕਰਾਤ ਨਹੀਂ ਕਰਤੇ ਉਹ ਵੀ ਬਿਆਨੀਆ ਤਾਂ ਉਹ ਵੀ ਠੀਕ ਸੀ ਬਿਆਨੀਆ ਇਹ ਵੀ ਠੀਕ ਹੈ ਇਹ ਮੁਬੈਨਾ ਤੌਰ 'ਤੇ ਮੈਂ ਗੱਲ ਪਿਆ ਕਰਨਾ ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਨਾ ਪਾਇਆ ਜੇ ਮੁਬੈਨਾ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਨਾ ਜੀ ਵਫਾਕੀ ਕਾਨੂੰਨੀ ਵੀ ਮੁਬੈਨਾ ਦੱਸਣਾ ਪੈ ਗਿਆ ਤਾਂ ਸੂਬੇ ਦਾ ਕੀ ਬਣੇਗਾ ਮੁਬੈਨਾ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਬਿਆਨ ਕੀ ਗਈ ਬਾਤ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਬਿਆਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਨਾ ਜੀ ਕਿ ਹਮ ਰਿਆਸਤ ਕੇ ਇਹ ਅਲਾਮਾਤ 'ਤੇ ਹਮਲਾ ਨਹੀਂ ਹੋਣੇ ਦੇਂਗੇ ਇਹ ਰਿਆਸਤ ਦੀਆਂ ਅਲਾਮਾਤ ਸਨ ਕੈਪਟਨ ਕਰਨਲ ਸ਼ੇਰ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਕਬਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਸਦ ਦੇ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਅਤੇ ਰੂਹਾਨੀ ਤੌਰ 'ਤੇ ਜੰਨਤ 'ਚ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਜਿਹਨੇ ਜਾਨ ਕੁਰਬਾਨ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿਹੜਾ ਰਿਆਸਤ 'ਤੇ ਵਤਨ 'ਤੇ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਨਿਕਲਿਆ ਵੀ ਉਹ ਬੰਦਾ ਕੈਪਟਨ ਕਰਨਲ ਸ਼ੇਰ ਖਾਨ ਉਹਦਾ ਜਸਦ ਖਾਕੀ ਕਬਰ 'ਚ ਮਹਿਫੂਜ਼ ਹੈ ਅਤੇ ਰੂਹ ਉਹਦੀ ਅਗਰ ਜੰਨਤ 'ਚ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਉੱਤੋਂ ਥੱਲੇ ਸੁੱਟਿਆ ਨੇ ਉਹ ਕੀ ਸੀ ਚਲੋ ਜੀ ਮੈਂ ਪਿਆਨਾ ਜਸਦ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਬਰ 'ਚ ਮਹਿਫੂਜ਼ ਹੈ ਅਤੇ ਰੂਹ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜੰਨਤ 'ਚ ਮਹਿਫੂਜ਼ ਹੈ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਉੱਤੋਂ ਥੱਲੇ ਸੁੱਟਿਆ ਨੇ ਅਲਾਮਤ ਅਲਾਮਤ ਹੁਣ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਜੇ ਸ਼ਬੀਆਂ ਦੇ ਮੁਨਕਰ ਵੀ ਫੜੇ ਜਾਣਗੇ ਉਹਨੂੰ ਹੀ ਅਲਾਮਤ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਬੰਦੇ ਸ਼ਬੀ ਨੂੰ ਹੀ ਅਲਾਮਤ ਆਉਂਦੇ ਜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਿਬਲਾ ਸ਼ਬੀ ਨੂੰ ਹੀ ਅਲਾਮਤ ਆਉਂਦੇ ਅਲਾਮਤ ਸ਼ਬੀ ਨੂੰ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਸ਼ਬੀ ਅਲਾਮਤ ਨੂੰ ਆਉਂਦੇ ਅਲਾਮਤ ਹੁਣ ਪੜ੍ਹ ਦਿੰਦਾ ਮੈਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕੁਰਾਨ 'ਚ ਪੜ੍ਹਨਾ ਕੁਝ ਅਲਾਮਤਾਂ ਇਹ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਮੁਜ਼ੰਮਤ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਪਹਿਲੇ ਸਦਰ ਆਰਫ ਸਾਹਿਬ ਆਰਫ ਅਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਮੁਜ਼ੰਮਤ ਕੀਤੀ ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਸਾਡੇ ਬੰਦੇ ਨਹੀਂ ਸਨ ਸਾਡੇ ਬੰਦੇ ਨਹੀਂ ਸਨ ਇੱਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਦੱਸ ਛੱਡਾਂ ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਕੋਈ ਸ਼ਰ ਪਸੰਦ ਸਨ ਸਾਡੇ ਬੰਦੇ ਨਹੀਂ ਸਨ ਪੀ ਟੀ ਆਈ ਦੇ ਨਹੀਂ ਸਨ ਕੋਈ ਸ਼ਰ ਪਸੰਦ ਸਨ ਬਲਕਿ ਉਹ ਤਾਂ ਨੂਨ ਲੀਗ ਤਾਂ ਪਾਉਂਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਬੰਦਿਆਂ ਸਾਡੇ 'ਤੇ ਪਾ ਛੜੀਏਗਾ ਕਈ ਕੁਝ ਬੰਦੇ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਲੇਕਿਨ ਇੱਕ ਗੱਲ ਤੈਅ ਮੈਂ ਕਿਹੜੀ ਕੋਈ ਸਿਆਸਤ ਕਰਨੀ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਇਹ ਗੱਲ ਲੱਭ ਗਈ ਹੈ ਅੱਗ ਜਿਹੜਾ ਲਾਏ ਨਾ ਸ਼ਰ ਪਸੰਦ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਆਬਾਦ ਰਹੋ ਜੀ ਬਈ ਜਿਹੜਾ ਅੱਗ ਲਾਉਂਦਾ ਹੈ ਕਿਸੇ ਸ਼ਰੀਫ ਦੇ ਘਰ ਆਫਰ ਸ਼ਰ ਪਸੰਦ ਹੀ ਹੋਇਆ ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਬੜੀ ਅਜੀਬ ਹੈ ਇਤਜ਼ਾਜ਼ ਆ ਸੰਸਾਰ ਵੱਡਿਆਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਇਤਜ਼ਾਜ਼ ਆ ਸੰਸਾਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਇਹ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਅੱਗ ਨਹੀਂ ਸੀ ਲੱਗੀ ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਇਹ ਕੋਰ ਕਮਾਂਡਰ ਹਾਊਸ ਸੀ ਅਤੇ ਜਿੱਦਣ ਦੀ ਅੱਗ ਲੱਗੀ ਹੈ ਜਨਾਹ ਹਾਊਸ ਹੋ ਗਿਆ ਵੱਡਿਆਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨੇ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਤਾਂ ਐਵੇਂ ਤਵੱਜੋ ਕਰਕੇ ਵਿੱਚੋਂ ਗੱਲ ਹੀ ਲੈਣੀ ਇੱਕ ਮੈਂ ਗੱਲ ਲੈ ਲਈ ਹੈ ਅਗਰ ਇਹ ਗੱਲ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਠੀਕ ਹੈ ਕਿ ਅੰਦਰੇ ਜਨਾਹ ਹਾਊਸ ਹੈ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਜਨਾਹ ਸਾਹਿਬ ਆਏ ਸਨ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਆਏ ਸਨ ਇੱਕ ਰਾਤ ਰਹੇ ਨੇ ਜਾਂ ਰਾਤ ਰਹੇ ਨੇ ਜਾਂ 2 ਘੰਟੇ ਰਹੇ ਨੇ 4 ਘੰਟੇ ਰਹੇ ਨੇ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਵੱਡਾ ਬੰਦਾ ਪੈਰ ਵੀ ਲਾ ਗਿਆ ਹੋਵੇ ਨਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਆਬਾਦ ਹੀ ਆਬਾਦ ਹੋ ਸ਼ਾਦ ਰਹੋ ਹੋਏ ਵੱਡਾ ਬੰਦਾ ਪੈਰ ਵੀ ਲਾ ਗਿਆ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਸ਼ਹਿ ਵੱਡੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਵੈਸੇ ਸਾਡੇ ਵਰਗਿਆਂ ਸਾਦਾ ਲੋਕਾਂ ਸਿੱਧਿਆਂ ਲੋਕਾਂ ਵਾਸਤੇ ਕਿਬਲਾ ਕੋਰ ਕਮਾਂਡਰ ਹਾਊਸ ਹੀ ਬੜੀ ਅਹਿਮੀਅਤ ਦਾ ਹਾਮਿਲ ਹੈ ਉਹ ਆਮ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਇੱਕ ਕਮਾਂਡਰ ਦਾ ਘਰ ਹੈ ਸਾਡੇ ਨਜ਼ਦੀਕ 'ਚ ਉਹ ਵੀ ਅਹਿਮੀਅਤ ਦਾ ਹਾਮਿਲ ਹੈ ਕੋਰ ਕਮਾਂਡਰ ਹਾਊਸ ਹੋਵੇ ਸਾਡੇ ਨਜ਼ਦੀਕ 'ਤੇ ਹੈਗੀ ਲੇਕਿਨ ਉਹਨੂੰ ਜ਼ਰਾ ਬੁਲੰਦ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਉਦੋਂ ਵੀ ਬੁਲੰਦ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਕੀ ਆਖਿਆ ਹੈ ਜਨਾਹ ਹਾਊਸ ਹੈ ਉਹ ਜਨਾਹ ਹਾਊਸ ਕਿਉਂ ਆਖਿਆ ਗਿਆ ਉਹ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਆਖਿਆ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹਨੂੰ ਫੜਨਾ ਨਾ ਇਹਦੇ 'ਤੇ ਕੋਈ ਵੱਡੀ ਵਾਰਦਾਤ ਪਵੇ ਵੱਡੀ ਵੱਡੀ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਜਿੱਡਾ ਵੱਡਾ ਘਰ ਕਿਸੇ ਸਾੜਿਆ ਹੋਵੇ ਨਾ ਆਬਾਦ ਰਹੋ ਇਹ ਮੁਜਰਮ ਵੀ ਉਤਨਾ ਬੜਾ ਹੋਤਾ ਹੈ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਨੌਜਵਾਨੀ ਮੇਰੇ ਮੋਹਤਰਮ ਸਾਹਮਣੇ ਅੱਛਾ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਸੀ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰ ਛੱਡੀ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਗੱਲ ਮੈਂ ਕਰ ਛੱਡੀ ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਇਤਬਾਰ ਕਰੋ ਮੈਂ ਕਰ ਛੱਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਤੁਹਾਜੋ ਹੈ ਨਾ ਜਨਾ ਮੇਰੇ ਮੋਹਤਰਮ ਸਾਹਮਣੇ ਵੈਸੇ
आवाज़ा अपनी अपनी रिकॉर्ड कर लो मेरी अपनी गल च जी मुबइये ना मेरे तो ना भा छड़िया जे मुबइये मेहरबानी मेरे मोहतरम सामीन गल तुहाडे तक पहुँच गई ना जना वो जी अंदर शैवं सड़िया ने कोई तस्वीर कोई तलवार वो सारिया अलामात सन फौज दियाँ अलामात सन एक तो ऐसा शोखा पिया वो अंदरों वर्दी पा के आ गया कोर कमांडर की वर्दी आम बंदा पा के आ गया लो जी वर्दी उन्हें कोर कमांडर साहब की पाई है हराम है जो उन्होंने इन्नी फौज में टेंशन हुई हो इस वास्ते फौज जानती है एवें वर्दी पाई फरदा है तो असी है ना तुसा गौर नहीं किया एदा मतलब है कोई भी दूसरा बंदा किसी की वर्दी पा लेगा तो असल तो कोई असर नहीं आ यार असल तो कोई असर नहीं होगा यकीन करो बनिया बनिया बंदियां मुख्तलि वर्दियां पाइया ने तो पा के लगे फिरते ने यह जिन्ना दा लगना सी ना वर्दियां वाला वह लग गया और जो छापा पिया वर्दी फड़ी गई है बंदा भी फड़िया गया हजरात तुसी बेफिक्र हो जाओ जिन्हें जिन्हें भी को वर्दी पाई है छापा पड़ने वाला है महदी आने वाला नौजवानों को इतना बहुत शुक्रिया बहुत मेहरबानी कैप्टन कर्नल शेर खान साहब निशाने हैदर साहब निशाने हैदर जरा निशाने हैदर न ये भी अलामत है यार अलामत है हर किसी को नहीं मिलता वो निशाने हैदर लिखा हो सलाम तो दिल कर दे को निशाने हैदर बहुत बड़े जुर्रत का निशान सब तो बड़ी जुर्रत का निशान निशाने हैदर हैदर की अलामत है निशाने निशाने हैदर है निशाने हैदर है ये जरा निशाने हैदर की बेहुरमती की है वह नहीं पा बचता तो जरा हैदर की बेहुरमती कर गया यदा मतलब है हूँ मैं अलामत जनाब के जहन च रख लिया कि अलामत है जनाब के जहन आली च महफूज हो गया मैं जनाब के सामने अल्लाह दियाँ अलामत पढ़न लगा अल्लाह दियाँ निशानियाँ पढ़न लगा खाल के कायनात ने इरशाद फरमाया अल्लाह की निशानियों की बेहुरमती ना करो अगे अल्लाह ने फिर निशानियाँ दसिया ने यह सूरह मुबारक अल माईदा जी दूसरी आयत मजीदा विच्चों मैं पढ़न लगा खार के कायनात पर फरमाया वलल हदिया वलल कलायद कुरान करीम मौजूद है हदिया और लफ्ज़ कलायद मौजूद है और हदिया हदिया का तर्जमा किया देवबंदी अजीज़ा ने वह फरमाते हैं कि वो जानवर जिनको काबे की न्याज के तौर पर लाया जाता है काबे की न्याज यह तर्जमा हुए है ये उन्हें किया है फरमाते ने काबे की जो न्याज के तौर पे जानवर लाए जाते हैं और जिनके गले में पटा डाल दिया जाता है जिदे गाले च तुसा पटा पा लेना तो बैतुल्ला शरीफ दी न्याज वो न्याज आते ने किबला उस दौर च मन्नतां लोग मनते सन बैतुल्ला दियाँ मन्नतां मनते सन वो जिंदिया पूरियां होंदियां सन फिर काबे दियाँ न्याजा लैके आते सन जानवरों की शक्ल च वो पटे गलों च पाए होंगे सन तो बंदे ले आते सन कि ये मैं काबे की न्याज देन चला इहदा मतलब है न्याजा नवियां नवियां शुरू नहीं हो सुभान अल्लाह बंदे समझते ने यह मजहब ही कल परसों बने साढ़े मजहब न किसी जरूरत नाल नहीं आख्या भी ये चौथ बनया कल तो परसों वो आंद रहे हूँ कितने बने पहला तो मजहब है ही कोई नहीं चल तू एक गल दस पुराना किदा मजहब है हमें पता लग जाता है पूरी दुनिया दिया मजहबा मुसलमानों दिया मजहबा तो मसलक चो वो मजहब दस जिथे न्याजा पल दी भैया जी शुक्रिया न्याजा चल वो न्याजा होंगे सन हदिया होंगे सी कादा काबे का अल्लाह फिर मैं पटा पा लिया जी पा लिया किसे लैके चलना काबे की न्याज तेरे घर की न्याज अल्लाह फरमाता मैं तो तेनों दसदा नहीं हाँ काबे अजे तू अपने नहीं हाँ आ जरा जानवर ले जाना ना ये मेरी अलामत है क्या बात मैं कुरान पढ़ रहा
ये जानवर मेरी नियाज है, ये जानवर मेरी अलामत है, ये जानवर मेरी निशानी है, और खबरदार ला तुहिल्लू शाइर अल्लाही, ये मेरी निशानियों में से निशानी है। इस जानवर की भी तौहीन न करना, इसकी तकरीम करना, इसकी ताजीम करना, इबादत मेरी करना, इसकी ताजीम करना, इबादत मेरी करना, इसकी ताजीम करना, इबादत मेरी करना, इसकी तजीम करना। एक पुराना जुमला मैं शायद इतने या किधर आख्या सी, जेड़े बंदे इबादत ते तजीम च फर्क वेखना है, तजीम है निशानियां दी, इबादत है अल्लाह दी। अल्लाह दे बंदे दोवे शामां जरूरी ने, उदी इबादत भी जरूरी, इन्हां दी तजीम भी जरूरी। तो कई बंदे ने इबादत की तजीम की है, कुरान ते हाथ रख के दस हाँ, ये शैतान ते लानत इबादत छड़ के आई सी, तजीम छड़ के आई। वो यार शैतान इबादत करता था, बंदे तो बड़े बड़े बैठे ने, सिर्फ इन्हू समझ आई तो मेरा देखो बहुत अच्छे बच्चे कमाल की थी। मैं प्याना शैतान इबादत करता था, मैं वफाकी कलूनी पढ़ता था, और आप सुन रहे थे, ये माजी की गल है, अब पढ़ रहा हूँ और आप सुन रहे हैं, मैं तुम्हें तो माजी चो हाल चलाया वहाँ। शैतान इबादत करता था, तजीम नहीं करता था, और आज भी शैतान इबादत करते हैं। अब अगर वो शैतान इबादत करते हैं, ताजीम नहीं कर, शैतान की इबादत जाया हुई है ताजीम न करके। हजरत जिसको जिसकी अल्लाह ताजीम करवाना चाहता है, मैं ऐलान कर रहा हूं कुरान के मुताबिक, उसकी ताजीम कर लो, वरना नमाजें जाया हो जाए, रोजे जाया हो जाएंगे, इबादत जाया हो जाएगी। अल्लाह फरमाता है मेरी निशानियों मेरी अलामतों की ताजीम करो। ओ जानवर है ओदे गल च पटा पाए है, मैं क्या अल्लाह ये टकरा मारता है, फरमाया साइड ते हो जा, ये पेशाब करके पूछना मारता है, फरमाया ध्यान ना टुर, तजीम दी करनी है, तजीम दी। मैं क्या अल्लाह जानवर दी तजीम करनी, फरमाया मैं प्याना मेरी निशानी है फिर जानवर। क्या बात है जनाब, मैं प्याना है मेरी निशानी है फिर जानवर। वो की सलाह की थी, करनी है कि नहीं जी, मैं करनी है, पर जानवर है तो जानवर ही ना। अल्लाह फरमाया जी मैं प्या गल आना, उस वक्त तक तू तजीम नहीं करनी जदों तेरे जदों तक तेरे जहन च यह जानवर रहा। क्या बात है, मैं होर जुमला पलटा के जुमला आखा नौजवान, तेरे जहन चो जानवर पे निकलता नहीं, नमाज तेरी कबूल होनी नहीं। कमाल है, मैं प्याला इसकी ताजीम कर। हूँ मुसीबत तेरे पे इतों काबे को लैके जानवर कभी गया नहीं, मैं करा की इतों को बंदे गए होंगे ना जानवर काबे अल लैके, तो मैं दसदा भी आ बंदा लैके पा जाता जे, तो इस जानवर की तजीम कुरान चो वाजब जी। मेरा ख्याल मैं इतों वाली दस देना, ईद आ रही, अल्लाह फरमाता वल बुदना जअलना लकुम मिन शाइरिल्लाह। अल्लाह फरमाता ये जो कुर्बानी के जानवर तुमने बांध रखे हैं ना, आए हाय ये भी अल्लाह की निशानियां है। लो जी उदों ते मक्के लोग जाते सन जानवर लैके, आ हुण तुसी जानवर पे खरीदते हो, सौ लेले चो पंजा गावां चो तुसा एक जानवर खरीदया, तुसा पा लिया पटा। अल्लाह फरमाता जदों दा तू इहदे गल च पटा पा के नीयत की है ना, मैं कुर्बानी देना है, जानवर ना समझी बस। क्या बात है जनाब, मेहरबानी, मैं सिर्फ कुरान पढ़ रहा, तू जानवर पिछों कटदा ही नहीं। मैं आना शायर अल्लाह, ये अल्लाह की निशानी है, खत्म कर, अल्लाह की निशानी है। मैं क्या अल्लाह गां टकरा मार दिए लेला टकर, अल्लाह फरमाया फिर तेरे जहन जानवर, और मेरी निस्बत लिया इनू छट, मेरी निस्बत लिया कि ये अल्लाह की निशानी है, ये अल्लाह की अलामत, अल्लाह की अलामत है। हूँ पता लग गई, ये सिर्फ कुर्बानी ते न्यास दे जानवर दी तजीम सिर्फ उस मुसलमान करनी है जिस कदी किसी जानवर दी तजीम कीती है।
मैं तुहानू पक्की गल पे दसना, वो जेड़े बंदे अपने प्यो की तजीम नहीं करते जानवर की तजीम जेड़े यार तजीम करने वाले घट ही होंगे ने। मैं प्याना जानवर की तजीम अल्लाह आखिए, जरा काबिल पे जाता है न्यास के तौर पर वह भी जानवर, तो जरा कुरबानी वास्ते देना वह भी जानवर, यदि तजीम लिखी जे वमई युअज़्ज़िम शआइर अल्लाही फइन्नहा मिन तक्वल कुलूब। कई बंदे आते हैं असा सारा गोश्त वंड छड़िया, सारा भी वंड छड़े, तकबीर फेरन तो पहला जे तजीम नहीं उन्हें की तो कुरबानी कोई नहीं। कुरबानी कि ना है, चलो पढ़ ले कुरान पढ़े, लई यनाल अल्लाह लुहूमुहा वला दिमाउहा। मेरे हबीब इन बंदों से कह दे ना कुरबानी का गोश्त हम तक पहुँचता है, ना कुरबानी का खून हम तक पहुँचता है। ए सारा जानवर तुहाडे कोल ही रहना है, ना मेरे को गोश्त पहुँचना है। सीना सारा गुआढ़ियाँ तो चांपा तुहाडी फ्रिज, क्या बात है। तुहाडा की ख्याल है जिहड़ी कुरबानी वाजिब हुई है बारबीक्यू वास्ते हुई? भाई अल्लाह दे बंदे हो, अल्लाह को अपड़ता ही कख ना, गोश्त अपड़ता है ना खून अपड़ता है, यह कुरान लिखे है। मैं ख्याल अल्लाह तेरे को पहुँचता है पूरी कुरबानी चो। अल्लाह फरमाता वला कहीं जनाल हु तकवा मिनकुम, हम पूरी कुरबानी से तकवा ले लेते हैं। गोश्त तुसी खा जाते हो तो असी विचों सारू उठाओ जी तकवा तकवा। कभी तुसा पेट चा घोन तो बाद किसी किसाई नुआ वेख्या होवे भैन जी अंदरों बर्तन लिया जे तकवा लै जो उहदे चो फेफड़ा निकलता है, उहदे चो कलेजी निकलती है, उहदे चो चर्बी निकलती है, उहदे चो बड़ा कुछ निकलता है। कभी तकवा निकलता किसे नहीं, अल्लाह नूं की पहुँचता है? हाँ सदके जावा, अल्लाह नूं की पहुँचता है? तकवा। तकवे को सिर्फ वो जानते हैं जिनका इमाम इमाम अल मुत्तकीन। लोगों की बला जाने तकवा के नाम पे, मैं कह लो तकवा कितने होता है? फरमाया मैं जो अज़्ज़म शआइर अल्लाह, इसको अल्लाह की निशानी समझकर जो तजीम करता है ना, फइन्नहा मिन तक्वल कुलूब, उन्हीं के दिलों में तकवा होता है। जो जानवर की तजीम करते हैं, लो जी ये कोई नहीं जे होनी तजीम, कोई नहीं जे होनी, जदों तक तुसा जानवर समझना है तजीम नहीं होनी। कदों होनी है? जदों तुसा ज़हन चो गां भी कढ देनी, छतरा भी कढ देना, बकरा दुंबा भी कढ देना, ऊंट भी कढ देना, ते विच सिर्फ अलामत रह जानी। राजियां राजियां, जदों ज़हन च अलामत रह जाएगी तुसी गां दा मुँह चुम लोगे। जो जहन च अलामत रह जाएगी तुसी बकरे नू सोटी नहीं मारोगे। जो जहन च अलामत रह जाएगी गां खलो जाएगी, तुसी खलोती रहन दोगे, उन्हूं अरका नाल नहीं टोरोगे। क्योंकि तजीम है ना, तुहाडे जहन च जानवर तो है ही नहीं, तुहाडे जहन च जानवर तो है ही नहीं, तुहाडे जहन च तो सिर्फ अलामत है, जानवर और है अलामत। राजी हाँ राजी हाँ। ओ यार जानवर मत समझो इसे, इसको अलामत समझो। ओए लोगों, जब हम जुलजना की छबी चूमते हैं हमारे जहन में जानवर नहीं होता, अलामत। समझो अलामत नु समझो खुदा रे, सुभान अल्लाह। अलामत नहीं नहीं नहीं, अजय नहीं अजय नहीं, मैं कुरान पढ़ दे। एक काबे वल जेड़ा जानवर पे आउंदा है वो अलामत है। काबा आप किड्डी बड़ी अलामत हो। व आहिदना इला इब्राहिमा व इस्माइला अंतहिरा बैतिया लिताइफीना वल आकफीना व रुकाए सुजूद। अल्लाह फरमाते हमने वादा लिया इब्राहिम और इस्माइल से कि हमारे घर को बनाया है तो पाक भी रखो, बनाया है तो पाक भी रखो। किसको? मेरा घर है, मेरा घर है। की फरमाया हजरत शहबाज शरीफ? मैं दोबारा अर्ज कर देना, अलामतों पर हमला आवर ना होना, रियासत की अलामतों पे हमला आवर होने वालों से मुज़ाकरात नहीं होते। बैतुल्ला है अल्लाह का अलामती घर। सदका जामा के बना,
क्योंकि अगर वो अंदर आ जाए तो अकबर नहीं रहता, जिस्म रखे तो अल्लाह नहीं रहता। है वो घर और अलामती घर है। अल्लाह ने कह दिया बस मेरा घर है, अल्लाह ने कह दिया बस मेरा घर है, अलामती घर है, अलामत है। अल्लाह ने अपना घर कह दिया। जब रियासत पर हमला आवर पर से मुज़ाकरात नहीं होते, यही वजह थी कि जब अबरहा हाथी लेकर अल्लाह की अलामत पे हमला आवर हुआ, फिर मुज़ाकरात नहीं हुए। सुभान अल्लाह, मुज़ाकरात नहीं हुए। हाँ जी पढ़ो कुरान। आया हमला करने के नहीं यारा, काबे से हमला करने आया कोई के नहीं? कौन? अबरा ईसाई। आओ देवबंदियां दी तशरीह पढ़ने। ओ फरमंद ने कि यमन के मुल्क पर हबशी गालिब थे, एक मुद्दत तक उन्होंने देखा कि पूरा अरब हज करता है काबे का, पूरा अरब हज करता है काबे का। लिहाजा उन्होंने चाहा कि ये सारे लोग काबे की बजाय हमारे पास जमा हों, काबे की बजाय हमारे पास जमा हों। बस उन्होंने काबे की नकल का एक काबा बना दिया, बड़ा पुरतकल्लुफ। काबे दी जगह ते अपने कोल काबा बना दिता, ते ओ जरा तकल्लुफ वाला बनाया। ये मिट्टी गारे ते पत्थर दा सी, उन्हें सोने चांदी ते जवाहरात ला दिते। वो बादशाह सी, तुहानू पता है पुराने जमाने च जिहड़ा बंदा सोने का दंद लवा लैंदा सी, वह भी बगैर वजह तो हसदा सी। ये अमीर बंदा अपनी दौलत का इजहार जरूर करता है, भावें कितने कर छड़े। वो सी अमीर, उसको सन पैसे, उस पैसे ला के वखरा काबा ही बना दिता पे लोग उन्हूं छड़ जाएंगे, उन्हूं छड़ जाएंगे। जो लफ्ज लिखा ना देवबंदी उलमा ने, वह बड़ा मैनू अच्छा लग्या। उन्हें फरमाया कि यहाँ बड़ा पुरतकल्लफ उसने काबा बनाया, लेकिन यहाँ कोई ना आए। हाय हाय, उसने बड़ा पुरतकल्लफ काबा बनाया लेकिन यहाँ कोई नहीं आया। वो बदबख्त जानता नहीं था बंदों का बनाया और होता है नबी का बनाया। शुक्रिया, बहुत मेहरबानी किबलाओ ने, बहुत शुक्रिया। बड़ा खूबसूरत बनाया होगा लेकिन उन अल्लाह ने बनवाया नहीं था, नबी ने बनाया नहीं था। काबा बनवाने वाला अल्लाह था। हाँ सदके तो सुनन तो सदके भाई, काबे को बनवाने वाला अल्लाह था और बनाने वाला नबी था। यारा बनाने वाला नबी था, हजरत इब्राहिम रजी अल्लाह हो और हजरत इस्माइल रजी अल्लाह हो। अच्छा शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, इहदा मतलब है मजमा मेरे तो ज्यादा पढ़िया लिखा भी है और हाजिर दिमाग भी है। मेरे को गलती हुई है, तुम्हारे को नहीं हुई। एदा मतलब है अल्लाह भी उसी को कबूल करता है जिसे कोई अलैहिस्सलाम बनाता है। सदके जावां मौला तुहानू जज़ा बहुत शुक्रिया किबला। एदा मतलब है कि बनवाने वाला खुदा था, बनाने वाला खलील खुदा था। बनवाने वाला अल्लाह हो, बनाने वाला नबी हो। पंजाबी करो, जिन्हू अल्लाह दे कहन थे नबी ने हत्था नाल बनाया सी ना, उस बगैरत ने ओदे मुकाबले ते वखरा बना लिया। तुसी लेट हो, मैं नहीं लेट। ओए अल्लाह ने बनवाया सी ते इब्राहिम ने, ओ जिन्हू अल्लाह बनवाया होवे ते किसे नबी ने हत्था नाल बनाया होवे ओदे मुकाबले ते नहीं बनाईदा। सुभान अल्लाह, मैं बयाना जिन्हू अल्लाह बनवाया होवे और किसे नबी ने हत्था नाल बनाया होवे ओदे मुकाबले ते नहीं बनाई दा। हुण पता लग गई, नबी इंज भी ते खलो के कह सकते सन मन कौन तो मौला हो, फहादा अली उन मौला हो, या पीछे हाथ बन के भी कह सकते सन मन कौन तो मौला हो, फहादा अली उन मौला हो। पैगंबर ने दोनों हाथों से अली को बुलंद करके पूरे जमाने को बताया उसने काबा बनाया था, मैंने वली बनाया है। उसने बैतुल्ला बनाया था, मैंने वलीउल्ला बनाया है। जो उसके मुकाबले में कोई काबा बनाएगा वो भी गर्क होगा, जो इसके मुकाबले में मौला बनाएगा वो भी गर्क।
जी मेहरबान अलामत शुक्रिया बिस्मिल्लाह अलामत भाई बहुत शुक्रिया अलामत भाई काबा अलामती कारे उहदे विच कदों अल्लाह आउंदा हुंदा नींद ही नहीं आउंदी सौंदा ही नहीं उहदा बाल बच्चा ही कोई सलाह कर लो सलाह कर लो सलवात पढ़नी किनारा अली अनवर अली अनवर मेहरबानी मेरे मोहतरम सामी ए कुरान है अल्लाह ने फिर अबाबील भेजे ने अबाबीलों की पूरी मैगजीन च त्रै त्रै गोलियां सन किनिया गोलियां एक मैगजीन च तीन लिखे न फरमाते ने सबज रंग की चिड़िया अल्लाह ने भेज दे वो जानवर हर एक के पास तीन तीन कंकर थे दो पंजों में एक मुंह ऐडा को परिंदा सी हो इन्हें जोगे सी एक को ने पंजा च एक एक उस मुंह जिथों तक हो सकता ना पूरा लेस होके जी जिन्हें जोगा सी किबला पूरी तैयारी ना आया हर एक दे एक चौंचे च एक पत्थर से मेरा ख्याल है वफाकी कानून के लाहौर के गिरदो नवाद शरीफ हो एडा जानवर एडा को हो मूँह कंकर एडा होना सी चौंच के मुताबिक क्यों तुम अंजा अंदाजा लाओ जिमें शलग हुंदा ना एदा एयर गन का एडा को दाना मूँह च ते दो दाने उन्होंने पंजियां हाँ अगली गल बड़ी अजीब लिखी ने कुरान के उत्ते लिखी ने तो मैं कुरान हाथ पढ़ वो फरमाते ने मुँह में एक और दो पंजों में लाखों जानवर लगे मारने कंकर चलते रहे कंकर चलते चलते कहते ना रहने पिछे को मशीन सी पिछे घोड़ा सी पिछे को सट वजती सी कोई नहीं मुँह खोलते सन तो डिगदा सी मुँह खोलते सन तो डिगदा सी पंजे खोलते सन तो डिग पैंदा मगर सट होवे कोई फोर्स होवे वो तो राइफल चुंदी है पिस्टल चुंदी है तोप चुंदी है कि मगरों सट वजती है तो उसे सट नाल अगे जाके कई बार हवा चो ही गोली सुट्टो जिथों तक उसकी फोर्स मुकदी है अगों फिर बजती नहीं अगों फिर डिग पैंदी यार फोर्स नाल जांदी है लेकिन किधरे जाके किबला वैसे भी डिग पैंदी है रेंज तक तो रेंज होंदी है कारतूस की रेंज हो रही चार नंबर की पढ़ने वाला भी लियाओ लो जी सरदार साहब ताकि बलोच साहब तशरीफ ले आए मैं वेख्या नहीं पहला बह गया मैं क्या ख्याल आप ही पै आते हैं मैं लो जी मैंने तसली हो गई जी हूँ तुम्हें भी हो जानी चाहिए मैं किबला गल कर रहा सहे घर रैफला शैफला आन गया एयरगन का भी एक फोर्स होंगी है 7 mm की अपनी फोर्स होंगी है G3 की अपनी फोर्स होंगी है वो कोई दूर मार करती आंधे ने बड़ी दूर मार करती कई इतें ही डिग पैदा कई उत्थे डिग पा मतलब है फोर्स मुकदी है तो फिर शायद थले डिगदी है ये मैं समझ नहीं आई पे उलामा ने लिखा किमें फरमाते ने मुँह में कंकर था और दोनों पाँव में कंकर थे और वो मारने लगे और कंकर चलने लगे ये चलने वाली गल मैं नहीं समझ नहीं आती क्यों आँदी है दसो मुँह खोल के सुट देना चलिया की पंजा खोल के सुट दिता तो चलिया की फरमाते लगे चलने जैसे गोली बंदूक की तो सा कोई नहीं सुनया मैं की पढ़े कि बला उलामा ने कुरान की साइड पर लिखे ऐसे लगे चलने जैसे गोली बंदूक की किसे जाकर लिखी होंगी ना अपनी कापी च गल कसीदे च कि बंदूक वांगू चल उन्हें आखना वेखो ना कापी है ना आप ही बनाई ने ना तो उलामा ने लिखी है ना गल मुबालगा नहीं ना किया ठीक लिखी होने की वह चलदिया रही गोलियां मैं ना ताकत में कि नहीं कुछ वह फरमाते ने ताकत इन्नी सी कि जब किसी ने ऊपर से कंकर फेंका ऊंट की पीठ पे लगा तो सीधा नीचे गुजर गया हाथी की पीठ पे लगा हाथी एडी एडी मोती खल होंगी है हाथी की जिन्हों नहीं ना मसले की समझ पी आती अच्छा बड़े चिड़िया घर लगा जे ते हाथी दे उत्ते बह के ना क्योंकि सवारी भी हो जाती
ਐਡਾ ਕੋ ਕੰਕਰ ਲੈ ਜਾਈ ਤੇ ਉਤੋਂ ਮਾਰੀ ਹਾਥੀ ਨੂੰ ਓ ਯਾਰਾ ਆਪਣੀ ਤਾਕਤ ਨਾਲ ਮਾਰੀ ਨਾ ਹਾਥੀ ਨੂੰ ਮਾਰੀ ਕੰਕਰ ਐਡਾ ਕੋ ਲੈ ਐਡਾ ਲੈ ਚਲ ਐਡਾ ਕੋ ਟੈਮ ਲੈ ਲੈ ਉਹ ਮਾਰੀ ਹਾਥੀ ਨੂੰ ਜੇ ਉਸ ਆਂਜ ਅੱਖ ਵੀ ਪੁੱਟੀ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਇਹ ਤੇਰੀ ਤਾਕਤ ਹੈ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਆਬਾਦ ਰਹਿ ਇਹ ਤੇਰੀ ਤਾਕਤ ਹੈ ਤੇਰੀ ਤਾਕਤ ਜ਼ੋਰ ਨਾਲ ਮਾਰਨਾ ਕੋਠੇ ਤੇ ਖਲੋ ਕੇ ਮਾਰਨਾ ਤੂੰ ਕੰਕਰ ਮਾਰ ਹਾਥੀ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਜ਼ਮਾਨਾ ਹੱਸੇਗਾ ਓਏ ਹਾਥੀ ਤੇ ਕੀ ਅਸਰੀ ਉੱਤੋਂ ਚਿੜੀ ਮੂੰਹ ਖੋਲਦੀ ਤੇ ਫੋਰਸ ਉਹਦੇ 'ਚ ਇੰਨੀ ਹੈ ਕਿ ਹਾਥੀ ਨੂੰ ਪਾਰ ਕਰਕੇ ਅਗਾਂਹ ਲੰਘ ਜਾਂਦੀ ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸ਼ੱਕ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਪਿੰਜ ਕਿਵੇਂ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਮੈਂ ਇੱਕ ਆਲਮੇ ਦੀਨ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿਬਲਾ ਕੰਕਰ ਮੂੰਹ 'ਚੋਂ ਸੁੱਟਿਆ ਹੋਵੇ ਚਿੜੀ ਨੇ ਤੇ ਉਹ ਗੋਲੀਆਂ ਨੂੰ ਹਾਥੀ 'ਚੋਂ ਲੰਘ ਜਾਏ ਇਹ ਕਿਵੇਂ ਹੋ ਸਕਿਆ ਅੱਲਾ ਨੇ ਭੇਜਿਆ ਥਾ ਹੁਣ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਅੱਲਾ ਕੇ ਭੇਜੇ ਹੋਏ ਕੈਸੇ ਹੋਤੇ ਸਰ ਉਠਾਓ ਜੀ ਸਰ ਉਠਾਓ ਅੱਲਾ ਨੇ ਭੇਜਿਆ ਥਾ ਔਰ ਅੱਲਾ ਕੇ ਦੁਸ਼ਮਨ ਕੋ ਮਾਰ ਰਹਾ ਥਾ ਜਬ ਅੱਲਾ ਕਾ ਭੇਜਾ ਹੁਆ ਅੱਲਾ ਕੇ ਦੁਸ਼ਮਨ ਕੋ ਮਾਰੇ ਤੋ ਫਿਰ ਤਾਕਤ ਕਾ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਰਹਤਾ ਓਏ ਅੱਲਾ ਤੇ ਐਡੀ ਜਾਨਵਰ ਨੂੰ ਭੇਜੇ ਤੇ ਜਾਨਵਰ ਅੱਲਾ ਦੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਨੂੰ ਮਾਰੇ ਤੇ ਉਹਦੀ ਫੋਰਸ ਸਾਡੀ ਅਕਲ 'ਚ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਅਲੀ ਬੂਆ ਪੁੱਟ ਲਿਆ ਤੈਨੂੰ ਗਸ਼ ਕਿਉਂ ਪੈ ਗਿਆ ਕਮਾਲ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈਦਰ ਨੇ ਖੈਬਰ ਦਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਪੁੱਟਿਆ ਤੇ ਤੂੰ ਆਨਾ ਕਿਵੇਂ ਪੁੱਟ ਲਿਆ ਕਿਵੇਂ ਪੁੱਟ ਲਿਆ ਕਿਵੇਂ ਪੁੱਟ ਲਿਆ ਸ਼ਾਹ ਮਰਦਾਂ ਸ਼ੇਰ ਯਜ਼ਦਾਂ ਕੁਵਤ ਹੈ ਪਰਵਰਦਿਗਾਰ ਪਰਵਰਦਿਗਾਰ ਅਬਾਬੀਲ ਕੋ ਕੁਵਤ ਦੇ ਤਾਂ ਤੂੰ ਮਾਨ ਲੈਤਾ ਹੈ ਅਲੀ ਕੋ ਦੇ ਤਾਂ ਤੂੰ ਪੁੱਛਦਾ ਹੈ ਹੋ ਕੈਸੇ ਗਿਆ ਕਿਸੀ ਕੋ ਬੁਗਜ਼ੇ ਅਲੀ ਕਹਿਤਾ ਆਬਾਦ ਰਹੋ ਮੌਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਜ਼ਾਏ ਖੈਰ ਅਤਾ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਜੇ ਅੱਲਾਹ ਕੀ ਅਲਾਮਤ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਹੈਰਾਨ ਹੋਵੋਗੇ ਪਹਿਲੇ ਜ਼ਮਾਨੇ 'ਚ ਲੋਕ ਲਿਖਦੇ ਸਨ ਕਿ 40 ਬੰਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਉਹ ਖੋਲ੍ਹਦੇ ਸਨ ਅਤੇ 40 ਬੰਦੇ ਬੰਦ ਕਰਦੇ ਸਨ ਕਿਹੜਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੈਬਰ ਦਾ ਉਹ ਫਿਰ ਮੌਲਵੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਲਾਇਆ ਕਿ ਬੰਦੇ ਬਹੁਤੇ ਨੇ ਬੰਦੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨੇ ਇਹ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਵੱਧ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿ 40 ਬੰਦੇ ਉਹਨੂੰ ਖੋਲ੍ਹਦੇ ਅਤੇ ਬੰਦ ਕਰਦੇ ਸਨ ਅਤੇ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਢਾਲ ਬਣਾ ਲਿਆ ਫੜ ਕੇ ਆਏ ਓਏ ਯਾਰਾਂ 'ਚ ਢਾਲ ਬਣਾਇਆ ਨੇ ਢਾਲ ਬਣਾਇਆ ਅੱਜ ਨੂੰ ਮੇਰਾ ਹੱਥ ਪੈ ਦਿਸਦਾ ਨਾ ਉਹ ਇੱਥੋਂ ਪਿਸਾਬ ਲਾਉਂਦਾ ਓਏ ਅੱਲਾ ਦੇ ਬੰਦੇ ਉਹ ਮੈਂ ਯਦੁੱਲਾ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰਦਾ ਉਹ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਇੰਝ ਪਹਿਲਾਂ ਢਾਲ ਬਣਾਇਆ ਉਹਨੂੰ ਤੇ ਫਿਰ ਚੁੱਕ ਕੇ ਨਾ ਉਸ ਖੰਧਕ 'ਤੇ ਰੱਖ ਦਿੱਤਾ ਉੱਥੋਂ ਲੰਘੇ ਜੇ ਸਾਰੇ ਓਏ ਉੱਥੋਂ ਲੰਘੇ ਜੇ ਸਾਰੇ ਰਾਹ ਇੱਥੇ ਵੀ ਅਲੀ ਬਣਾਉਂਦਾ ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਵੀ ਅਲੀ ਦੇ ਆ ਸਾਰੇ ਉਸੇ ਰਸਤੇ ਗੁਜ਼ਰੇ ਨੇ ਉਹ ਫਿਰ ਉਲਾਮਾ ਨੇ ਕਿਧਰੇ ਹਿਸਾਬ ਲਾਇਆ ਕਿ 40 ਬੰਦੇ ਖੋਲ੍ਹਣ ਅਤੇ ਨਿੱਕੇ ਨਿੱਕੇ ਬੱਚੇ ਆਖਣਗੇ ਉਹ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਇੰਨੀ ਤਾਕਤ ਰੱਖਦੇ ਸਨ ਐਵੇਂ ਵਹਿਮ ਹੀ ਹੈ ਨਾ ਪੈ ਗਿਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਕੋਈ ਇੰਨੀ ਤਾਕਤ ਰੱਖਦੇ ਸਨ ਅਤੇ ਮੌਲਵੀ ਤੂੰ ਜਾਨ ਛੁਡਾਉਣੀ ਹੁੰਦੀ ਅਤੇ ਤੂੰ ਕਮ ਅਜ਼ ਕਮ ਨਾਤ ਪੜ੍ਹ ਦਿੰਦੋ ਨਾਤ ਕਿ ਮੁਹੰਮਦ ਕੇ ਵਫਾਦਾਰ ਐਸੇ ਹੀ ਹੋਤੇ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਤੂੰ ਹੀ ਮੁਤਮਿਨ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਪੈਗੰਬਰ ਕੇ ਵਫਾਦਾਰ ਸਾਥੀ ਐਸੇ ਹੀ ਹੋਤੇ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਫਿਰ ਕੀ ਕੀਤਾ ਹੁਣ ਨਵੀਂ ਜਿਹੜੀ ਕਿਤਾਬ ਆਈ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਹੈਰਾਨ ਹੋ ਗਏ ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ 8 ਬੰਦੇ ਉਹਨੂੰ ਖੋਲ੍ਹ ਲੈਂਦੇ ਸੀ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿੰਨੇ 40 ਉਹਨਾਂ ਹਿਸਾਬ ਲਾਇਆ ਕਿ ਜੇ ਬੰਦੇ ਰਹਿਣ ਨਾ 40 ਅਤੇ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਤਾਂ ਫਿਰ ਕੁਵਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਾਬਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਜੈਸਾ ਫਿਰ ਕੋਈ ਵੀ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਇਹ ਬੰਦੇ ਘਟਾਓ ਕਿਸੇ ਤਰੀਕੇ ਤੁਸੀਂ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਵਿੱਚੋਂ 32 ਬੰਦੇ ਹੀ ਘਟਾ ਛੱਡੇ ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ 8 ਬੰਦੇ ਉਹਨੂੰ ਖੋਲ੍ਹਦੇ ਸਨ 8 ਬੰਦੇ ਉਹਨੂੰ ਬੰਦ ਕਰਦੇ ਸਨ ਭਾਈ ਜੀ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋ ਲਵੋ ਕੋਈ ਬੰਦੇ 8 ਚੋਂ ਵੀ ਘਟਾਣੇਗੇ ਅਤੇ ਘਟਾ ਲਓ ਅਤੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਕਿ ਬੂਹਾ ਫੇਰ ਵੀ ਭਾਰਾ ਰਹਿੰਦਾ ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਬੋਰੀ ਕਰ ਲਓ ਬੋਰੀ ਠੀਕ ਹੈ ਕੋਈ ਸੀ ਬੂਹਾ ਖੈਬਰ ਨੂੰ ਬੋਰੀ ਟੰਗੀ ਸੀ
मैं प्याना जे ते मौला अली दी ये टेंशन है, क्या बात है। जे मैं प्याना मौला अली अलैहि सलाम दी ये अच्छा जी मौला अली अलैहि सलाम दी अगर ये टेंशन है ना तो बुआ पारा होवे ते हजरत अली पुट लैन ते शान बन दी ते जे तू मुतमिन होके आराम नाल सौ जाए बोरी सी टंगी इधर रस्सी पा के इधर बोरी इधर रस्सी पा के टंगी सी ओ जाके हजरत अली ने ए बोरी अंज की ए इतों अंज की ने भाई आ जाओ भाई राजी है तुहाडी क्या बात है जी अगली गल समझ गया इहदा मतलब है अगर तू एक गल बंदे हजरत अली दे बुगज़ च बुआ हौला करदिया करदिया ते बोरी ते भी आ जाएगा ना अगो तेरा ही नुकसान होना ही तेनू तेरे बच्चों पुछना है ये 39 तेरे बंद को बोरी भी आज नहीं है सदके जावा आबाद रहो किबला उन्हू भारा ही रहन दो चंगे रहो खुदा दी मैं कसम है अल्लाह पाक ने अपनी अलामत काबे नू अलामत आख्या ते जिन्हें हमला किया ना अल्लाह उन्हें तबाहो बर्बाद कर दिता है। इको गल मैं और करना अल्लाह फरमाता है उत्थे जाओगे ना सिर्फ ओ नहीं इन सफा वल मरवता मिन शायर अल्लाह जहाँ हाजरा भागी है ना वो भी हमारी अलामत है। क्या बात है जिते हाजरा दौड़े ने वो भी अल्लाह की अलामत। मैं कह लिया काबे तुसी आउंदे जांदे हो फिर मैं हर जगह हुन्ना ते मैं काबे की है फिर मैं फी ही आयातुन बयनातुन मुकामुन इब्राहिम वहां जाओगे ना वहां हमारी निशानियां है उनमें मकाम इब्राहिम है मुकाम इब्राहिम। आखिरी गल हद मुक गई है कि बला मादी शह जिस्मानी शह मुरक्कब शह ठोस शह उहदी ते निशानी हुंदी है तो जिहड़ा जिसम तो बेनियाज है। क्या बात है जिहड़ा तसव्वुर च आउण तो बेनियाज है जिहड़ी इतनी वड्डी जात है उन्हें निशानी आख्या तो किनू आख्या खुदा की कसम टब्बर च कुल त्रै जी ने जिहड़े मैं पिया पढ़ना जिथे शौहर का कदम लगे वह भी आंदा मेरी निशानी है जिथे उहदी बीवी का कदम लगे बल्ले जोड़े तो ही सदके इब्राहिम अलैहि सलाम के कदम लगे ने मुकाम इब्राहिम जाके वेख लो जिथे सऊदी अरब वाले बंदा खिला रहा है यला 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 दा की तर्जमा चाह पी के जाया जे चलो चलो सुभान यला यला चलो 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 खलोण नहीं दें दे उथे खलोण नहीं दें क्यों उथे नमाज पढ़ो चलो चलो उथे नमाज पढ़ो इहदा मतलब उन्हां दा मिजाज ऐसा है इबादत दे कायल ने तजीम दे कायल ने सुभान अल्लाह आबाद रहो जना जिथे किबला इब्राहिम अलैहि सलाम दे कदम लगे ने वह भी अल्लाह की निशानी जिथे हजरत हाजरा दे कदम लगे ने वह भी अल्लाह की निशानी ते जिथों आपे जमजम निकले वह भी हाथ थले ही निकले और इस्माइल दे हाथ थलों निकले पैर थले निकले पैर थल्यो बल्ले सारे टब्बर दे पैर रेंजदे सन कमाल है हाजरा दे कदम लगे ने सफा मरवा अल्लाह दी अलामत बन गया हजरत इस्माइल दे कदम लगे ने पानी च पैर डुब गया इस्माइल दा पानी च पैर डुब गया वो जिस पानी च नबी दा पैर डुबे ना अल्लाह सारे जान नू पानी पिया के आखे सारे इको जै नहीं हुंदे मीना से अलामतें शुरू होती हैं करबला तक आती हैं गरीबो सादा और रंगीन है दास्तान हरम नहायत उसकी हुसैन इब्तदा है इस्माइल यदा मतलब है अलामा इकबाल फरमांदन जड़ी कहानी मीना चो शुरू हुई वो करबला चा के इख्तिताम पुरी हुई और तुसी अंदाजा लाओ मैं फौज की गल शुरू की सी रियासत को फौज मौजूद है फौज पहले मशक करती है अल्लाह ना करे लग जाए तो फिर जंग भी करती है जंग वह करते हैं जो मशक करते मैं कहना जंग वही करते हैं जो मशक करते हैं मशक मशक सिर्फ मेहनत होंगी है नुकसान नहीं होंगे बारीकी ना सुनो
मशकां च मेहनत होंदी, नुकसान नहीं होंदा। जिन्ने टैंक जांदे ने उन्ने वापस आ जांदे, जिन्ने बंदे जांदे ने उन्ने मशकां च वापस आ जांदे, वापस आउंदे ने मशकां च, कुर्बान होंदे ने दफा दे टाइम ते। मीना मशकों का नाम है, करबला दफा का नाम। प्यास तो मशकां शुरू हुई हैं, कितों? मेहरबानी मेहरबानी, कितों? हजरत इस्माइल नू प्यास ही लगी, माँ दौड़ी, पानी मिल गया ना, मिल गया ना, मिल गया। मैं क्या अल्लाह थोड़ी जी प्यास कटी है तो क्यों देता ही पानी? फरमाया प्या पानी पुत्र नू अजे तो मशकां पई आउंदियां, जिथे दफा होएगा उथे नहीं मिलेगा। बेखतर कूद पड़ा आतशे नमरूद में, इश्क अकल है महवे तमाशाए लबे बाम। अभी हजरत इब्राहिम ने छाड़ किबला आग च मारी है नीयत ना, जदों डिगे ने ना आग च, अंज वेख्या ते अग ने साड़िया ही नहीं, अखा खोलिया ने ते सुबह सुबह जिवें फुल्लां ते शबनम हुंदी, इस तरह चार च फेरे फुल्लां च हजरत इब्राहिम बैठे सन। ते वेख के फरमांदे ने बारे ही लाहा, तेरी अजमत की कसम है, तू दिलां दे राज़ां तो वाकिफ है, मैं नीयत च फुल्लां च नहीं मारी, ना मैं दुआ कीती है फुल्लां दी, एक गुलजार किन्ने बनाई है? फरमाया मैं, ते मैनू सड़ जांदे नो, मैं तेरी खुल्लत ते साबित करदा कि मैं तेरा किड्डा प्यारा ते तू मैनू किड्डा प्यारा है। फरमाया जाके फिर डोर, अजे ते मशकां पईयां हुंदी, जिथे दफा होवेगा उथे बुझेगी नहीं। इत्थे पानी मिल गया उथे मिलेगा नहीं, इत्थे लगी बुझ गई है, सदके जावां उथे बुझेगी नहीं। वफदैनाहु बिज़बहिन अज़ीम, हमने इस कुर्बानी को बदल दिया है एक बड़ी कुर्बानी के बदले में। और जिन्ना मशकां दियां अलामतां दीन बन गई ने, तेनू दफा ही समझ च नहीं आ रहा, पुत्र बच गया दुम्बा ज़िबा हो गया। फरमाते ने मैं ते नीयत नाल फेरी है, मेरे पुत्र दी नीयत च कोई कमी तो नहीं। फरमा तेरा भी 100 चो 100 नंबर है, तेरे बेटे का भी 100 चो 100 नंबर है, ते बचाया क्यों ही? फरमाया लै जा अजे ते मशकां पईयां हुंदियां, जिथे कहानी मुकम्मल होगी उथे प्यो दे मुंडे ते लाश होगी। आबाद रहो, आबाद रहो, मौला तुहानू जज़ा देवे। मैं आंसू मेरा एक आ गया, एक आंसू होर आ जाता तो मैं जनाबे तकी बलो साहब, 5 मिनट बाकी ने, इन्हें 5 मिनटा च मैं सोचना भी तुहाडा किहड़ा दर्द छेड़ा। मेरे अजीजो, बड़े बड़े दुनिया ते वैर बंदे पैंदे ने, बड़ी बड़ी अदावत पैंदी है, बड़ी बड़ी दुश्मनी पैंदी है, एक फायर नाल बंदा दुनिया तो टुर जांदा, फिर बंदे उहदे ते 4-4 मैगजीना खाली करदे ने गुस्से नाल, बोलो 60-60 गोलियां क्यों मार दें? एक गोली नाल बंदा मर जांदा, 60-60 गोलियां मार दें ते गुस्सा नहीं लैंदा, ते कोपा इंज करके बंदे ते डांस करदे ने। आखिरकार आखिरकार एक वक्त आउंदा है जो उन्होंने विचों ही कोई बंदा आंदा है, और चलो बस कर। वाह नौजवान, कभी ना किसी गांव च मैं तेनों रोंदा वेखा। मैं प्याना अगर उन्होंने विचों कोई ना आखे तो कोई बंदा लंघता आंदा, भाई जी को दुश्मनी सजे, वह आंदे ने साने ना बंदे मारे सन, वह आंदे ने तुसा भी मार लिया मार लिया, वह फिर आंदा चलो यार फिर बस कर। भावें बेगाना आके आखे, तो भावें उन्होंने विचों ही कोई आखे, कोई एक वक्त तो यार आ ना, जो लोग आते ने यार इन्नी दुश्मनी जो कमा नहीं जे, तो हूँ थोड़े बंदे मेरे ना पे बोलते हूँ अब बस करो बस करो। 10 मुहर्रम की सुबह तो लैके और शाम का सूरज डुब गया, तो लगिया ने रसूल दिया धियां उड़ीकर, कोई मुसलमान किधरे ते आखे होए बस करो। राजिया 18 जेठ नही हाए बनती इना, मेरी मुर्शदादी दे वीर मारे ते बस ना आखी, मेरी मुर्शदादी दे पुत्र मारे ते किसे बस ना आखी, अली अकबर ते अब्बास ते कतल ते किसे बस ना आखी,
मेरे मौला नूं शहीद करन तो बाद। ओ यार हुण ते कोई आंदा ओए बस करो ना भाई ना, जेड़े बड़े शबीर दा सारे ना कट लिया ना, सिमर दी आवाज आई लौट लाओ। बस करने वाले ते कोई आउंदा ही नहीं ना पिया। मेरी मुर्शिदजादी ने मलका शाम ने मस्तूरा इकट्ठिया कीतिया शामे गरीबा। एक जुमला पढ़ना चाहना मेरे उस्ताद मुकर्रम दा जुमला है, मेरे दोस्त पुराने बैठे ने किबला साबर नकवी साहब मंडी बहाउद्दीन वाले मेरे अजीज बैठे ने अच्छे तरीके ना जानते ने। वो एक जुमला फरमाते सन दिल नू हथ पैंदा। वो फरमाते ने जब शब्बीर का सर लोके सना पे चढ़ गया तो बीबी ने देखा कि लोग खैमों की तरफ दौड़ रहे, तो बीबी ने तमाम मजदूरों को इकट्ठा किया और बीबी ने खताब फरमाया। बीबी ने फरमाया अब मेरा भाई नहीं रहा, अब अगर मैं कोई बात करूंगी तो तुम मानोगी। बीबियां कहने लगी मुर्शिदजादी तुसी हुक्म करो, तुहाडा हुक्म साडे वास्ते इंजी है जिवें मौला हुसैन दा हुक्म है, जरा दिल काबू करना। बीबी ने फरमाया बीबियो हमारा दुश्मन शरीफ नहीं, सदका जावा सदका जावा, हमारा दुश्मन हाँ हाँ दो तीन जुमले शरीफ नहीं। अब ये लूटने आएंगे, ये लालची लोग हैं जिन लोगों ने लालच में मेरा घर उजाड़ दिया, इनको किसी का हया नहीं। लिहाजा हर बीबी अपना जेवर बाहर फेंक दे। वो बीबिया दिया पैरों च जेवर हुंदा सी जी, पासेबां हुंदियां सन, पैरों वाली ने पैरों तो ला के बाहर सुट दिता, हत्थां वाली ने हत्थां चो चूड़ियां ला के सुट दित्तियां, गुलू बंद जिहड़े गले में सन ला ला के बीबियां सुट दियां रहियां, जिहदियां कन्नां च कोई बुंदे सन उन्हें ला के कन्नां विचों बाहर सुट दित्ते। एक दुख शिया कौम ने कबर च लै के जाना है, एक मजलूमा सी चार साल की जड़ी खैमे च भज भज के आती सी बाबा कुंडे नहीं खुलते। बाबा मेरे कुंडे नहीं खुलते, मैं ना या अल्लाह कुंडे खुल जाते। आ बीबी अगली जिंदगी सौ ते जाती ना किसे करवट, इन्हें जख्मा ने किबला बीबी नू सौन नहीं दिता। जिहड़े वेले शिमर सौ बंदा नाल लैके खैमियां दे सामने खलोता ना, सौ बंदा हत्थां च नेजे ने, हत्थां च नेजे ने, बीबी ने फरमाया जेवर सुट दियो, बीबियां ने जेवर सुट दिते ने, कोई शको शुबा नहीं। एक बीबी ने दूजा ऐलान किया, फरमाया बीबियो अब दूसरा मेरा ऐलान ये है कि अब जो दूसरी चीज तुम्हारे पास महफूज है ना अब तक, वो जेवर से कीमती। जो सस्ती चीजें थी वो हमने फेंक दी है, अब जो आबाद रहो भाई, जो कीमती चीजें हैं मेरिया मामा भैणा मुर्शिदजादियाँ परदादार सुन लें, बहुत कीमती चीज है किसी मस्तूर के पास उसका पर्दा। बीबी फरमाया बीबियो अब मैं तुम्हें इजाजत नहीं देती कि इनके आने से पहले पहले चादरें फेंक दो ना, जेवर फेंका है ना वो कुछ भी नहीं था, अब कीमती जो चीज है ना, हुन लफ़्ज़ सुनना हत्तुल मकदूर, मैं पढ़िया लिखा की गल कर रहा, इशारे की माफी देना, हत्तुल मकदूर कोई बीबी किसी जालिम को चादर ना दे। हत्तुल मकदूर किनू आंदे जी पढ़े लिखे, जदों तक वस लगे, सदके जावां जी पंजाबी यदि यही है, जदों तक वस लगे कोई बीबी चादर ना दे। वो हर बीबी ने किबला सर मुबारक ते चादर करके ते थले इत्थों चादर फड़ ली। अगर तुसी मेरे नूं वेख रहे हो ते ए मेरा जिहड़ा रुमाल है, मैं मिसाल अर्ज करना माफ करना, ये मेरे वे हाथ ते इस वेले उत्ते वे इंज, जदों इहनूं इत्थों कुछ ऐब अंजड़ आई जाएगी ये लै जाएगा, एक लम्हा नहीं लगता, ते जे थल्लों किसे फड़िया होवे घुट के फिर ते इंज नहीं ना लैंदा। हर बीबी ने अंज चादरां फड़ लईआं ते फरमाया मुर्शिदजादी जिन्नी साडे विच ताकत असी हत्तुल मकदूर चादर नहीं छड्डांगियां। एक बार मेरे नाल मिलो लाहौर वाले, चादर हाथ नाल किसे लाईयां नहीं नहीं नहीं, हाथ किसे मलाउन दा चादर तक नहीं आया, कादे नाल लथियां नेज़े नाल
लोग आते ने रोंद ने पढ़े लिखे रोंद ने इन्हों के इंजीनियर रोंद ने इन्हों के डॉक्टर रोंद ने इन्हों के व्डे व्डे लोग रोंद ने रोया पढ़िया लिखिया तेन पढ़ होने का तलक नहीं रोया जाता दर्द ना लोग आते ने कि गल तो रोंद सानू तेरा पता नहीं साडा जिगर मुक गया इस गल ना सिमर ने पूछा इन्हों चो अली की बेटी कड़ी नाल के सिपाहियां क्या उन्होंने सुनिया मदीने किसे नहीं सी देखिया सानू की पता होवे कौन है एक मलाऊन अगे वध्या हो सके चार बीबियां हाजी जी मैं तवाफ कर दें एक बीबी दे अगे आउंदी है कोई पिछे खलोंदी है कोई सज्जे कोई खब्बे मैनू शक पैंदा अली दी बेटी है जिदे चार चवेरे बीबियां परदे वास्ते फिरदियां कि सानू कोई मारे इहनू ना मारे अज़ादारो भावें अंदाजे नाल ते भावें यकीन नाल जिगर संभालो इस शिमर ने बीबी दे सिर च नेजा मारिया जदों बीबी दे सिर च नेजा वज्जिया सौ बंदा चार चफेरे आ गया इधर नेजा पिछली बीबी दे सिर ते नेजा साइड वाली बीबी दे सिर ते नेजा मैं मकतल की जिम्मेदारी नाल पढ़ रहा हर बीबी ने हाथ छड्डे नहीं हर बीबी दी चादर नेजे ते उदों बुलंद होई है जदों उस बीबी का चेहरा खून नाल रंगीन रो रो के आंदियां सन बीबी वस नहीं लगता जेड़े वेले सर रंगीन हो गए चेहरे रंगीन हो गए चादना बुलंद हो गई एक बीबी है जेड़ी मैं राविया दसन लगा इस वाक्य दी राविया एदू वड्डी बीबी सिद्दीका मैं कित्थों लभां मेरे मौला हुसैन दी वड्डी बेटी मेरे मौला हुसैन अलैहि सलाम दी हाँ हाँ वड्डी बेटी जिन्हों का नाँ फातिमा दादी के नाँ ते नाँ सारे रखे सा कोई सुगरा कोई कुबरा ये वड्डे होने की वजह तैनू कुबरा कहा जाता ये बीबी रवायत कर दी है औखा जुमला कभी ध्यान नाल सुनो ना विचों इतों ते नाल लैके जाना लतीफ है कि बीबी फरमाती है जो खैमे सड़ के थले डिगे ने ते चादरां लोग लै गए ने बीबी फरमांदी है मैं जिंदगी च पहली बारी खुला मैदान वेख कोई नहीं किसा ध्यान ना सुन की फरमांदे ने मैं जिंदगी च पहली बारी ओए जिंदगी च पहली बारी मैं खुला मैदान वेख्या ते उस मैदान च मेरे प्यो दा सर किसे बंदे ने नोके सना ते बुलंद बीबी फरमाती है बाप दा सर मैं नोकते वेख्या अगला जुमला भी बीबी पाक दा मैं मुबालगा नहीं कर रहा बीबी फरमाते ने मैं अपने भरावां दियां फुफी दियां पुत्रां दियां ते अपने चाचियां दियां लाशां इंज वेखियां ने जिवें कुरबानी दा गोश्त बस आखिरी गल है बीबी फरमाती है जदों मैं आंज पलट के वेख्या ना मेरी चादर सी ना मेरी फुफी दी चादर सी तुसी मस्तूरां नूं जानदे हो ये जदों कट्ठियां होके कितरे गमजदा होण एक गल च बाहवां पा के रोंदियां असी गल च बाहवां नहीं में ना पाईए बह के फातिहा पढ़ने अफसोस करने ते जिहड़ियां मस्तूरां ने वह की करदियां मकतूल दी भैण कोल कोई बीबी अफसोस करन जाए ना जी मकतूल दी भैण कोल ते उहदे गल ना लगे वह सारी जिंदगी गिला करदी है आई है सी पर मेरे एक बार आखो आई ऐसी पर मेरे जो गल लगदियां ने उदों बहुत दर्दमंद हुंदियां जो बीबी कुबरा फरमांदी है मेरा दिल कीता प्यो दा सर वेखे भरावां दियां लाशां ते सिरां ते चादरां कोई नहीं बीबी फरमांदी है मैं फुफी दे गल लगण वास्ते बाहवां वधांदी सां पई जदों मेरी फुफी मेरे हाथ फड़ के आख्या मैनू इत्थे हाथ ना लाए बेटा मैं बड़ी औखी आबाद रवो फरमादन मैं अग्गे फुफी बखा होया की है फरमादन मेरी फुफी दी गर्दन दा रंग स्याह हो चुका सी मैं पूछे अम्मा तेनू इत्थे की होया बीबी फरमांदी है मेरी बेटी सजाद नू मारन आए सन कदी मैं सजे हो जांदी सा कदी मैं खब्बे हो जांदी सा मैनू मारिया ही जुमे दिया नमाजियां मैनू मारिया ही कुरान दिया कारिया मैनू मारिया ही नाने दे नाम ने हाथ उगदी
واخر دعوانا ان الحمد لله رب